नमस्ते एवरीवन। हेलो ममास। कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। तो ऑयल के बारे में आप लोगों को बताने जा रही हूँ, जिस ऑयल से अगर आप बच्चों को मसाज देते हो, इस ऑयल को अगर हम रेगुलर यूज़ करते हैं तो जैसे कि मिरेकल होता है। इस स्टार्टिंग से ही मस्टर्ड मुझे भी थोड़ा सा खराश है, तो आप इसे प्लीज़ इग्नोर करिएगा। तो स्टार्टिंग से ही अगर आप मस्टर्ड ऑयल जो होता है उसका मसाज बच्चे को देते हो, बेबी को देते हो, तो काफ़ी अच्छा होता है। जब ये विंटर का सीज़न होता है, जब भी वेदर चेंज होता है, बारिश का टाइम होता है, तो मीन्स जल्दी बच्चे बीमार पड़ते हैं, खास करके कफ एंड कोल्ड। तो अगर बच्चा 1 साल का है, जब तक नहीं हुआ है तब तक तो उनको इतना रिपीट होता है कफ एंड कोल्ड, बार बार सर्दी खांसी होती रहती है और हम बहुत परेशान होते हैं। मॉम्स तो बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं कि भाई अब क्या करें, बच्चा फिर से बीमार पड़ गया। और इतना उनके मीन्स कफ जमा हो जाता है चेस्ट में बहुत, कि जब बच्चा सोता है तो भी घड़ घड़ की आवाज़ आती है, जिसके कारण हमें अच्छा फील नहीं होता। हमें लगता है कि बच्चा कितना परेशान है। आप यहाँ पे एक ऑयल बना सकते हो। मस्टर्ड ऑयल के बारे में कहा जाता है कि उससे स्किन ब्लैक हो जाती है, या फिर ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं मस्टर्ड ऑयल के। तो वो स्किन एलर्जी से भी बचाता है। और 5 साल तक बच्चों को एटलीस्ट ऑयल से मसाज करना चाहिए। तो सरसों का तेल होता है ना, ये ऐसे ही बहुत अच्छा होता है, खास करके कफ एंड कोल्ड के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है। शरीर को गर्माहट देता है। पर उसका मसाज देते हैं बच्चे की छाती में, बैक पे, उसके पैर के तलवे में और हाथ के पंजों में। उसके बाद आप उनको अच्छे से कवर करके, अच्छे से कपड़े पहना करके, आप अगर बच्चे को जैसे कि मॉर्निंग में आपने मसाज कर दिया तो तुरंत उनको बाथ न दें, तुरंत को नहलाइए मत। और उनको 2 घंटे अगर बच्चा सोता है तो सोने दीजिए, उसके बाद आप उनको नहला सकते हो। फिर रात को अगर मसाज दिया है तो नाभि में थोड़ा सा ऑयल डालिए और पैर के तलवे में उन्हें अच्छे से अगर आप मसाज करते हो, आप उन्हें रात को अच्छे से कपड़े पहनाओ। और जो उनका जो बलगम जमा है, जो इकट्ठा हो गया है, जो कफ हो गया है, जल्दी निकलता नहीं और बहुत आवाज़ आती है, घड़ घड़ की आवाज़ आती है और बच्चा जल्दी से सो भी नहीं पाता है, तो इस ऑयल के मसाज से वो सुबह पॉटी फॉर्म में निकल जाता है, या तो फिर वो नाक के थ्रू बाहर आ जाता है। क्योंकि उस ऑयल से इतना ज़्यादा गर्माहट मिलता है, उनको इतनी रिलीफ मिलती है। और इसे ऐसा नहीं है कि एक बार करने के बाद आप इसे छोड़ दो। एटलीस्ट अगर आप नहीं तो हर दिन रात को भी, कई जगहों पे तो बहुत ज़्यादा ठंडी है, तो हर नाइट आप उन्हें इस ऑयल का मसाज दीजिए। आई होप कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा ये ऑयल। कोशिश करूंगी कि अच्छे से बता सकूं, एक्सप्लेन कर सकूं कि ये कैसे बनता है। मैं अपनी एक्सपीरियंस को ही आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। और ये ऑयल तो मेरे बच्चों पे चमत्कारी असर करता है। और इसे प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और जिन लोगों ने मेरे लास्ट वीडियो को शेयर किया था, जो कि कफ एंड कोल्ड के लिए अजवाइन का सेक बताया था, जिन लोगों ने भी उसे शेयर किया है उन लोगों को मेरे दिल से एकदम धन्यवाद है। तो चलिए अभी मैं फटाफट से वो मसाज ऑयल आपको बना करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे 6-7 मैंने लहसुन लिए थे, लहसुन की कलियाँ, जो कि अच्छी खासी एकदम तंदुरुस्त वाली हैं। तो इनके मैं लंबाई में 4 भाग करके फिर इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। अगर आप चाहो तो गोल गोल भी इसे काट सकते हो। तो चलिए पहले मैं लहसुन को काट लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने खूब अच्छे से ढेर सारा लहसुन काट लिया है। अगर आपके एक बच्चे के लिए आप बना रहे हो तो ये ऑयल आप 1 वीक के लिए बना के रख सकते हो, तो थोड़ा कम लहसुन लेंगे तो भी चलेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की कटोरी, उससे पौना कटोरी मैंने सरसों का तेल ले लिया है। तो ये मस्टर्ड ऑयल मैंने लिया है। यहाँ पे कोई भी बर्तन आप फ्लेम के ऊपर रख सकते हो। हमारा पैन गर्म हो जाएगा, उसके बाद मैं इसमें इस ऑयल को ऐड कर दूंगी। तो पैन गर्म हो गया है और मैं इसके अंदर मस्टर्ड ऑयल को ऐड कर चुकी हूँ। ऑयल हम थोड़ा अभी गर्म होने देते हैं। ख्याल रखना है कि हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही बनाना है। ऑयल हमारा हल्का गर्म हो चुका है और यहाँ पे मैंने जो बारीक काटी थी ये लहसुन, ज़्यादा लहसुन मैंने लिया है क्योंकि मुझे मेरे 3 बच्चों के लिए ऑयल तैयार करना है। ठंडी का टाइम है। मैं इसके अंदर ऑयल के अंदर लहसुन को ऐड कर रही हूँ। तो मैंने लहसुन ऑयल के अंदर ऐड कर दिया है। फ्लेम को मैंने बिल्कुल स्लो पे रखा है, अभी आंच बहुत हल्के में है। हम इसके अंदर डालेंगे 1 टेबल स्पून, 1 बड़ी चम्मच अजवाइन को मैं ऐड करूंगी।
एक बड़ी चम्मच मैंने मेथी के दाने ले लिए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एक बड़ी चम्मच मेथी के दाने मैंने यहाँ पे लिया है और इसे भी ऑयल के अंदर डाल दूँगी और इसे बिल्कुल स्लो पे कर दूँगी और एकदम बढ़िया से इसे अब हमें पकने देना है। तो ये देखिए, आप इसमें 4 से 5 लौंग को ज़रूर से ऐड करिए, मैं करती हूँ और ये सब चीज़ सर्दी खांसी में बहुत अच्छा है। अब ये सारी चीज़ें बिल्कुल गर्माहट देने वाली हैं, जो कि बच्चों के अगर हम शरीर पे इस ऑयल से मालिश करते हैं तो बहुत ज़्यादा गर्माहट देती है। सर्दी खांसी कफ को ये एकदम से आप देखोगे कि 2 से 3 दिन में आपको बहुत फ़र्क नज़र आएगा। आप 2-3 दिन इसके 2 टाइम मसाज करिए, नहलाते हो और उसके बाद रात को सोने के टाइम फिर अच्छे से बच्चे को कपड़े वपड़े पहना के और सुला दीजिए। तो इस ऑयल का आप देखोगे कि कितना फ़र्क पड़ता है। मेडिसिन की भी जल्दी ज़रूरत नहीं पड़ती। इसके पहले मैंने अजवाइन का सेक कैसे करते हैं बच्चों को सर्दी खांसी में, उसकी वीडियो बनाई थी, उसे आप चेक कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैं ज़रूर से दे दूँगी। तो अभी इन सब चीज़ों को अच्छे से हम पकने देते हैं। लहसुन में भी बहुत गर्माहट होती है, मेथी के भी अपने जो बहुत ज़्यादा उसका एक अपना बेनिफिट होता है कि वो अगर थोड़ा बहुत पेन होता है बॉडी में तो वो ठीक करता है मेथी। और यहाँ पे अजवाइन जो कि गर्माहट देती है और लौंग भी डाला है, उसकी सत भी बहुत अच्छी होती है। सबके अलग अलग हेल्थ बेनिफिट्स हैं। अच्छे से इनके प्रॉपर्टीज़ इस ऑयल में एब्जॉर्ब हो जाए, इसके लिए हमें इसे अच्छे से ऑयल के अंदर इन सब चीज़ों को पकने देना है। और मैंने ऑयल अभी आँच एकदम मीडियम टू स्लो पे ही आपको रखना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से हमारा ऑयल के अंदर जो लहसुन है वो बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। तो अभी मैं फ्लेम को बंद कर दूंगी। इसमें से खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, अजवाइन की, मेथी की, जो भी मैंने डाले थे, और लहसुन की भी काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो पूरा जो सत है इन सब चीज़ों का वो ऑयल में जा चुका है। ठंडा होने देते हैं। गोल्डन ब्राउन जब लहसुन हो जाए उसके बाद एक बर्तन में इसे ऑयल को हमें छान लेना है। ये मैंने छान लिया है। अब ऑयल थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद मैं क्या करूँगी कि ये मेरे पास जैम का खाली जार है, तो इसके अंदर ही मैं इस ऑयल को रखूँगी। और आपको इसके अंदर उंगली नहीं डालनी है, जिससे इन्फेक्शन होने का कोई चांस नहीं रहेगा। अगर हम बिल्कुल भी ऐसे निकाला, यूँ लिया, यूँ किया, इस तरह से हमें यूज़ नहीं करना है। इससे थोड़ा थोड़ा एक कटोरी में लीजिए, हल्का लाइट इसे फिर से गर्म करिए और हल्का गर्म हो जितना कि एक बच्चे के सॉफ्ट स्किन के लिए सही रहे। सेंसिटिव स्किन होती है बच्चों की। चलिए फ्रेंड्स, हमारा तेल हल्का ठंडा हो गया है और मैं इसे कांच के जार में ले लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ऑयल बन के रेडी हो गया है। मसाज दीजिए, एटलीस्ट 2 टाइम दीजिए, कफ बहुत ज़्यादा हो तो। और फिर इसके मिरेकल चमत्कार को मुझसे ज़रूर से शेयर करिए। देन आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा ये ऑयल। और अगर अच्छा लगा है तो फिर क्या करना है, एक लाइक करना है और सब्सक्राइब में बिल्कुल पैसे नहीं लगते। अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो मेरे चैनल को सपोर्ट मिलेगा, मुझे अच्छा लगेगा। तो अगर आपकी इच्छा है मेरे चैनल को सपोर्ट करने की, सब्सक्राइब करने की, तो प्लीज़ ज़रूर से करिए। वीडियो को लाइक किए बिना प्लीज़ मत जाइए अगर आप वीडियो देख रहे हैं। फिर से मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए होम रेमेडीज़ या फिर रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।